हाँ जी, की हाल चाल। आज के इस वीडियो में जो सबसे ज़्यादा आईफोन यूज़र हैं उनको दिक्कत आती है इसके स्पीकर्स में जो आवाज़ कम आती है, जैसे कि ये। तो भाइयों, वीडियो को पूरा देख लीजिए, क्योंकि कुछ बातें ऐसी होती हैं जो आप स्किप कर आपको समझ में नहीं आती। तो क्या होता है कि जैसे कि मैं ये पेन से इसको साफ़ कर रहा हूँ, तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये ऐसे साफ़ और क्लीन हो जाएगा। ज़्यादातर क्या होता है कि स्पीकर की आवाज़ डस्ट के कारण नहीं आती। हम अपनी जेब में फ़ोन रखते हैं, जो जेब में डस्ट या धूल के कण होते हैं, तो वो इसके बीच में चले जाते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ऐसे देख लेना जितनी डस्ट है, आप किसी भी थोड़ी ज़्यादा तीखी चीज़ ना हो, लेकिन जैसे कि नोज पिन हो, और ऐसा ये तो हमारी चिमटी बोलते हैं इसको रिपेयर के लिए। तो इसको आपको धीरे धीरे से ऊपर ऊपर से घुमाना है। धीरे धीरे से ऐसे ऊपर ऊपर से घुमाते रहिए। तो क्या है, धीरे धीरे करने से आपको ये होगा कि जो डस्ट है वो आपको बाहर दिखाई देने लग जाएगी। अभी ये जो क्लीनर, इसको हम थिनर बोलते हैं, ये आपको पंसारी की करियाने की दुकान पे आसानी से मिल जाएगा, पेंट वाली दुकान से मिल जाएगा। तो उससे लेके ब्रश को थोड़ा ऐसे गीला करके हल्का हल्का आपको इसकी जालियों पे घुमाना है, जिससे कि ये डस्ट को पकड़ लेगा। जो डस्ट हाथ से साफ़ होती है उसको हटा देना है खुद, और साफ़ करने के बाद आप एक बारी फिर उसको पिन के साथ इसको घुमाना। उससे क्या होगा कि जो डस्ट है वो जो थोड़ी गीली हो जाएगी वो बाहर आ जाएगी। उसको अच्छी तरीके से साफ़ कीजिए, और ऐसा करने से आप 5-10 मिनट अभी इसको यूज़ मत करना, क्योंकि जो ये थिनर है उड़ जाएगा, तो स्पीकर वो बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। ऐसे ही आप इसके बाद आपको करना क्या है, 1 या 2 मिनट के लिए फ़ोन को साइड में रखना है, कि जिससे कि जो थिनर है वो एयर में चला जाए, हवा में ये अपने आप सूख जाता है। उसके बाद आपको एक सूखा ब्रश लेना है। सूखा ब्रश लेने से आपको इसको हल्का हल्का यहाँ से क्लीन करना है, कि जो डस्ट के दाने हैं वो अपने आप ये पकड़ लेगा, उससे ये साफ़ हो जाएगा। उसके बाद अगर आपको इसी स्पीकर में दिक्कत है, फिर तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। अगर आपके रिंगर में भी थोड़ी दिक्कत है, ऊपर कान में जहाँ से हम सुनते हैं, अगर आपको वहाँ से भी दिक्कत आती है, आप सेम वैसे ही वहाँ पे कीजिए। आप सिर्फ थिनर के साथ इसको क्लीन कर लीजिए, और 1 से 2 या 4-5 मिनट के लिए साइड पे रख दीजिए। मैं आपको करके भी दिखा देता हूँ। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और बेल आइकन दबा दीजिए, और कमेंट बॉक्स में अपनी राय दें, आपको किस तरह की वीडियो पसंद है, या आपके लिए मैं किस प्रकार से किस तरह का और वीडियो बना के जल्दी लेके आऊँ। तो जो हमने अभी क्लीन किया है, साफ़ किया है, तो हम आपको बताते हैं उसका फ़ायदा क्या है। हम रिंगटोन सुन के देखते हैं इसकी। नहीं हो रहा है आवाज़ ये ऐसे